بس جور دن سر مجلس خواتین و حضرات یہ ایک طرح کا تاثراتی مقالہ ہے اخبار میں جو پریس ریلیز چھپی اس میں رکھا ہوا تھا کہ ریسرچ پیپر سو یہ ریسرچ پیپر نہیں ہے جہاں تک اس مقالے کا تعلق ہے یہ میرے اور آپ مناوری مرحوم کے ذاتی مراسم اس کا تعلق ہے 20 ستمبر کی صبح تھی میں ابھی جاگا ہی تھا کہ پرنسپل سنگر صاحب کا ٹیلی فون آیا انہوں نے کہا بہت بری خبر ہے اس طرح کے بات سنتے ہی انسان گھبرا جاتا ہے میں بھی گھبرا گیا اور میرے منہ سے نکلا جان انہوں نے کہا کہ کل شام کو آپ مناوری کا انتقال ہو گیا ہے میں سناٹے میں آ گیا حضرت چند روز کل جنوبی ہند کے سفر پر روانہ ہونے سے پہلے میں نے سنا تھا کہ عابد کی طبیعت اچھی نہیں ہے اور وہ زیر علاج ہیں مگر اپنی مصروفیات کے بنا پر میں انہیں دیکھنے نہیں جا سکا اس کا مجھے اس وقت تک افسوس ہے لیکن یہ اندازہ بھی مجھے نہیں تھا کہ ان کی یہ حلالت انجام کا مرض موت ثابت ہوگی 11 بجے شاستری نگر کے شمشان میں عابد کے انتم سنسکار کا وقت طے تھا 10:30 بجے قریب اتوار سنگھ بیتاب آئے تو مجھے اپنے ساتھ اپنی گاڑی میں شمشان بھومی لے گئے تھوڑی دیر میں عابد کا فانی جسم چتا کی لگنیوں پر رکھا گیا اور رات کے شوروں نے آنند فانن اس کے جسد ہاتھی کو اپنی لپیٹ میں لے لیا میرے ذہن اچانک اقبال کے ان اشعار کی طرف گیا ہاں یہ دنیا یہ ماتم خانہ ہے برناؤ پیر ہاں یہ دنیا یہ ماتم خانہ ہے برناؤ پیر آدمی ہے کس طرح میں دوش و پردہ میں ہنسی کتنی مشکل زندگی ہے کس قدر آسان ہے ماؤ دوسرے ہستی میں مانند نصیب مرنا اور عابد کے ساتھ اکثر ان دوستوں کے چہرے ایک فلم کی صورت میں جاتے بات دی گئے نظر کے سامنے آنے لگے کہ شمشان کے رستے یا قبرستان کے رستے چلو کر گئے اور پھر واپس نہ آئے شمشان ہو یا قبرستان یہاں جب آنے کا اتفاق ہوتا ہے زندگی کے بے سبھا کی ایک نئی صورت میں سامنے آ جاتی ہے مرحوم صاحب نے 2 اشعار میں کیا پتے کی بات کہی ہے کہ تارے ہے ہاں شہر خاموشاں پہ کیا سکون تارے ہے ہاں شہر خاموشاں پہ کیا سکون خاموش سرزمین کی ہے ساری فضا خاموش وادی یہ وہ ہے جس میں مسافر اترتے ہیں سینے میں سانس روک کے جو نقش پا خاموش دم مارنے کی تار کسی کو یہاں نہیں یہ وہ جہاں خاموش ہیں شاہو کدا خاموش شمشان سے سوے تو میں خیالوں میں ڈوب گیا دماغ پر بہت زور ڈالنے کے باوجود یاد نہ آیا کہ عابد سے میری پہلی ملاقات کب اور کہاں ہوئی جوں تو ایک مشاعرے میں شرکت کے لیے میں 1938 میں پہلی بار جموں آیا لیکن 38 تو عابد کا سال پیدائش ہے اس حساب سے میں نے اندازہ کیا اور ساتھ ہی ماضی کی رات کو کلکنا شروع کیا پھر اس نتیجے پر پہنچا کہ عابد سے میری پہلی ملاقات 1960 میں ہوئی جب تک مشاعرے میں شرکت کے لیے والدین محترم اور میں دہلی سے آئے تھے جن میں عابد ہم دونوں سے ملنے کے لیے آئے پھر کافی دیر باتیں رہیں عابد نے بات چیت کے دوران میں یہ بھی بتایا کہ وہ دوست مرسانی کے شاگرد ہیں کسی مشاعرے میں عابد نے مجھے اطلاع دی تو اس کی غزلوں کا ایک مجموعہ بہار غزل کے نام سے انقریب شائع ہونے والا ہے ساتھ ہی یہ بھی بتایا کہ اس مجموعے کے مسودے کی ایک نقل انہوں نے آج ہی محرم صاحب کو دی ہے اور ان سے کتاب کا ابتدائی لکھنے کی درخواست کی ہے مجھ سے انہوں نے کہا کہ آپ بھی ہم سے کچھ کہہ دیجیے گا والد محترم نے دہلی پہنچ کر عابد کا یہ مسودہ پورے ساخر تک پڑھا اور مجھ سے کہا کہ یہ لڑکا تو بہت اچھے اشعار کہتا ہے میں نے انہیں یاد دلایا کہ جموں میں عابد نے ہمیں یہ بھی بتایا تھا کہ وہ جوش مرسیانی کے شاگرد ہیں والد صاحب نے کہا کہ جوہر ذاتی اس لڑکے کو دینے والے نے دیا ہے اور جوش مرسیانی کی شاگردی میں اس کا جوہر اور زیادہ چمک اٹھے گا بھارت اگر جب چھپے تو عابد نے اس کی ایک دن مجھے بھی عنایت کی میں نے دیکھا کہ اس میں والد صاحب کے حرف چند کے علاوہ حرف چند کے علاوہ جوش مرسیانی صاحب کا دعائیہ پھر جواب زیدی کی جانب سے ڈال اور شفا گوار یاری کا دیوا سے بھی شامل ہے کتاب پڑھے تو دیکھا
में रिवायती अंदाज के अशार भी हैं और ऐसे अशार भी हैं जो इस बात की हमारी करते हैं कि आगे चल कर इसका शुमार उर्दू के तकराम शरा में होगा। मसलन अपनी अपनी नज़र है आबिद, अपनी अपनी नज़र है आबिद, जिंदगी खोल दी है कांजल, इसमें जान देने वाला ने मौत को भी हया जाना है, फिर हम क्यों में आकर मंजिलों ने रहे को किस तरह घर में सफर हम। भाई अलीफ समूह से 126 और अर्जुन आशीष के मुताबिक ये किताब 1998 से 1960 तक की कही हुई गजलों पर मुश्तमल है। ये 3 साल में कही हुई गजलें हैं जो शायर की उम्र 20-21 वर्ष की रही होगी और 20-21 साल तक मैं कहे हुए ये अशार तारीफ के काबिल हैं। जरूरत शौक ने हर मौत को रुख मोड़ दिया, जरूरत शौक ने हर मौत को रुख मोड़ दिया, जब तक इसकी मेरी तूफान से टकराई तो इसमें गर्द से लहरों में हार टूट गया, मगर तवाले के सामने फिराक कम न हुई। हमने देखा है बहारों में भी गुलशन दिल का बयाबा है। मशहूर किताब बहार गले पर जम्मू कश्मीर की कल्चरल अकेडमी ने 700 रुपये का इनाम दिया और गालिबन इस किताब के 2 एडिशन छाए हुए। भारी हजरत के बाद आदत की गजलों और नजमों का एक मजमू शमे में गुर के नाम से शायर हुआ, जिस पर कल्चरल अकेडमी ने उन्हें 1000 रुपये का इनाम दिया। फिर उन्होंने जन्नत कश्मीर के नाम से मुल्क के मारूफ शुरा के कलाम पर मुश्तमल एक मजमू मरतब किया। जैसे कि किताब के नाम से जाहिर है, इस मजमू कलाम में शामिल तमाम मंजूमत कश्मीर जन्नत नजीर के बारे में हैं। जहाँ तक इस मजमू कलाम का तल्लुक है, उसके लिए शुरा और उनके कलाम के इंतखाब आदत के ज़ौक सलीम और वसत नजरी पर दलालत करता है। ये किताब प्रोफेसर महरूम के कते से शुरू होती है और उसके बाद उसमें ब्रीज नारायण चकबर, ब्रीज मोहन दत्तात्रेय कैफी, खुशी मोहम्मद नाजिब, जोश मलिर आबादी, जोश मलसानी, मुनवर लखनवी, वालिब जौनपुरे, जे खान साहब, सागर निजामी, गुलाम रफानी तावा, असमल सयानी, कमाल अहमद सिद्दीकी, महमूद सईदी, नारिश प्रताप गढ़ू, शाह तमकनर, शबाब गले, महकश कश्मीरी, शमीम कहानी, सैयद हरमत और फिक्राम, शहजा आजमी, अरसर भाई, हमदी कश्मीरी, कृष्ण मोहन, खुद आबिद मनावरी और दूसरे मकामी फरा के कलाम पर मुश्तमल है। इस किताब के इशात के जरा बाद मैं अपनी मुलाजमत के सिलसिले में श्रीनगर आ गया। इस दौरान में जम्मू का सफर अक्सर होता था। मुलाजमत की नौबत ही ऐसी थी, अक्सर जम्मू में 2-2, 4-4 दिन का क़याम रहता था, इसलिए जम्मू के अलग हजरात से मिलने के बहुत मौके मयसर आते थे। मेरा काम कहीं भी हो, आबिद मनावरी मुझे ढूंढ निकालते थे। अक्सर ऐसा भी हुआ कि आबिद ने अपने घर में खाने की दावत दी और वहीं उनके घर में खाने के बाद शेर शायरी की महफिल जम गई जो रात गए देर तक कायम रही। ये जमाने की बात है जब वो हर सहभाई नामी शहीद में गली में रहते थे, हर सहभाई स्ट्रीट। 1977 में जम्मू यूनिवर्सिटी के दावत पर मैं जम्मू आ गया और आबिद से मुलाकातों का सिलसिला बहुत बढ़ गया। गांधीनगर में तो उनके साथ एक तरह से पड़ोस का मामला था। एक मुद्दे तक कृपाल सिंह बेताब, हकीम मंजूर, आबिद मनावरी और मैं करीब करीब एक ही मोहल्ले में रहे। अब इस तरह के हम मजाक इस मोहल्ले में सिर्फ मैं और असदुल्लाह वानी हैं। इस मुद्दत में यह बात खास तौर पर मेरे इल्म में आई कि आबिद शायरी की अदबी और लसानी खसूसियात से बखूबी वाकिफ हैं। जबान की सफाई उनके कलाम की खसूसियत तो है ही, उन्हें रोजमर्रा और मुहावरे के इस्तेमाल पर भी दस्तरस हासिल है। रूज और खासी की उनकी बारीकियों से बखूबी आगा है और उनके जराफात पर उनकी गहरी नजर है, बिलखसूस बदन रुबाई के मुख्तलिफ जराफात पर लगत के इस्तेमाल में उन्हें जर नगाई हासिल है। हैरत है कि रूज शोर से इस कदर आगाह होने के बावजूद उन्होंने इस मौजू पर नशे में कुछ नहीं लिखा। कोई 10-12 बरस की बात है तो मेरे यहाँ आए और कहने लगे कि मैंने अपने नए नजरियात पर मुश्तमल मजमू मरतब किया है, इसका नाम मैंने बरजस्ता तजवीज़ किया है, मैं चाहता हूँ कि आप इसका दिबाचा लिखें। मैंने कहा कि आप मुशर्दा मुझे दें, मैं जल्द अज जल्द दिबाचा लिखने की कोशिश करूँगा। इसके बाद 2-3 मौक़ों पर मुलाकात में यह कहा कि मुशर्दा मैं बहुत जल्द आपको दे जाऊँगा, लेकिन इस किताब का मुशर्दा मुझे कभी नहीं मिला।
और कोई 5-7 माह बाद वो मेरे लिए छुपे हुए किताब पर एक जिल्द लेकर आए, जो जिल्द उन्होंने मेरे हवाले की। मैंने शुक्रिया अदा किया और गर्व गिरदानी शुरू की तो खुद ही बोल उठे ये किताब की भाषा को बताए। जब उन्होंने 2-4 माह तक मुझे मुसौदा नहीं दिया था तो मैं ये समझा था कि दिभाषा किसी और से लिखवा रहे होंगे, लेकिन ये किताब दिभाषा के बजाय दे गई। मालूम नहीं मुझसे दिभाषा लिखवाने की फरमाइश के बावजूद उन्होंने मुझसे दिभाषा क्यों नहीं लिखवाया। वो जोर रंज थे, हो सकता है मुझसे किसी बात पर रंजीदा हो गए ना, इसलिए किताब लेते वक्त मैंने दिभाषा का जिक्र नहीं किया। इससे मुलाकात बदमजा हो जाती, लेकिन उन्होंने मुझसे ये फरमाइश की कि मैं इस किताब पर तबसरा करूँ। मुझे हैरत तो हुई मगर मैंने हामी भरी। और इतफाक की बात है, उन्हें मुझे रेडियो कश्मीर जिन्होंने किताबों पर तबसरे के लिए कहा भी था, मैंने 2 किताबों पर तबसरा किया, उनमें एक बर्जस्ता थी। अगर मैंने ये तबसरा सुना तो उसे दिन मेरे यहाँ आए, तबसरे की तारीफ की इतनी ज़्यादा कि मैं शर्मिंदा हो गया। और मैंने ये समझा कि हजरत को तबसरा पसंद नहीं आया, जिसका मजाक उड़ा रहे हैं। लेकिन जब उसकी नकल मांगी और नकल लेने पर इशार किया तो मैंने यकीन कर लिया कि उन्हें पसंद आया है, चुनाचे मैंने नकल उन्हें दे दी। इस पर एक नज़र डाल के कहने लगे, काश यही मेरी किताब का दिभाषा हो। मैंने कहा मैं तो हाजिर था, तुमने मुसौदा ही नहीं दिया। खामोश हो गए, लेकिन मैंने बहिष्कार पूछा कि दिभाषा लिखवाने के लिए इरादा क्यों बदल लिया। मैं एक मौजूद भरे अंदाज में कहने लगे कि मुसौदा कातिब के पास था, जब किताबत मुकम्मल हो गई तो नाशर ने कहा कि किताब छापने में बहुत दाखिल हो रही है, अब इतना वक्त नहीं रहा कि दिभाषा का इंतजार किया जाए। तो नतीजे था किताब दिभाषा को बदल बर्जस्ता के शेर में यार भारे गजल के मुकाबले में बहुत बुलंद है, बहुत ही बुलंद है। इसमें अक्सर मकाम पर फिक्र महसूस बनता, थर्ड बनता हुआ और फिर खाली शायरी में ढलता दिखाई देता है। दर्द गुजार की जहरी लहर अक्सर गजलों में अव्वल से आखिर तक नजर आती है। मनावर छोड़कर गरीब वतनी का एहसास 100 पर्दों में छुपा हुआ मिलता है। हिजरत का ये कर्म तशबीह और इस्तारे में पोशीदा होने के बावजूद नुमाया है। रिवायत से हटकर जदीद अंदाज बयान की फरावानी है, नई नई जमीनें मिलती हैं। लेकिन अफसोस है कि इनके कलाम को नक्कादों ने उस नजर से नहीं देखा जिसके लिए मुस्तैक है, बल्कि शायरों ने भी फिर इनकी शायरी को बैसो कमीज का मौजूद नहीं बनाया। सब मुशायरों में जबानी वाह वाह होती रही, उनका ना मेरा ख्याल गलत हो, लेकिन गालिबन बहारे गजल की तकरीजात प्रतिभाषा के अलावा किसी ने उन पर कलम नहीं उठाया। भारत में बर्जस्ता के कांद अशार पर अपनी बात खत्म करता हूँ। मेरे आंगन में भी है कौश खजा एक दिन उतर, जिंदगी में तेरा एक एक रंग भरना है मुझे। पर समेटे तो ये हुआ महसूस, पर समेटे तो ये हुआ महसूस और ही कुछ मजा उड़ान में था। पर समेटे तो ये हुआ महसूस और ही कुछ मजा उड़ान में था, हम अलग हो के भी अलग न हुए। देखे जाइए शेर का कि हम अलग हो के भी अलग न हुए, टूटता रिश्ता दरमियान में बख्श देगा वो मुझे 7 समंदर, लेकिन बख्श देगा वो मुझे 7 समंदर, लेकिन एक कतरे से लबों को न भिगोने देगा। खौफ जहरों में भटकाएगा, बख्श देगा वो मुझे 7 समंदर, लेकिन एक कतरे से लबों को न भिगोने देगा। खौफ जहरों में भटकाएगा वो तब सहर, जागने देगा मुझे और न सोने देगा। जो दूर से न तेश आजर दिखा मुझे, जो दूर से न तेश आजर दिखा मुझे, मुझको तराश कर मेरा पैटर दिखा मुझे। जो दूर से न तेश आजर दिखा मुझे, मुझको तराश कर मेरा पैटर दिखा मुझे। आबिद ये क्या हुआ है कि अपने घर में आज एक एक से कह रहा हूँ मेरा घर दिखा मुझे। उसने लिख भेजा है ये पीपल के पत्ते पर मुझे, उसने लिख भेजा है ये पीपल के पत्ते पर मुझे, क्या तुझे रास आ गई बिजली के पंखे की हवा। नगर नगर दिल मुस्कर लिए फिरा मुझको, नगर नगर दिल मुस्कर लिए फिरा मुझको, मुझे तलाश थी जिसकी न मिल सका मुझको। मैं आंधियों से लड़ूंगा जो मैंने सोचा था, मैं आंधियों से लड़ूंगा जो मैंने सोचा था, हवा का एक ही झोंका बुझा गया मुझको। मैं एक राज था दुनिया के वास्ते आबिद,
उस एक नजर ने मगर पास कर दिया मुझको। कोई जाकर झोंक देता है मेरी आंखों में धूल, कोई आकर झोंक देता है मेरी आंखों में धूल, चाहता हूँ खुद को जब अपने बराबर देखना, रेजा रेजा होके गलियों में बिखर जाओगे तुम, रेजा रेजा होके गलियों में बिखर जाओगे तुम, एक दिन मेरी तरह घर से निकल कर देखना, कर दिया तकसीम से भी सरहदों की जर्ब ने, क्यों करा मुमकिन हो आबिद मनावर देखना। ये आबिद का 1971 से 1982 तक का कलाम है, जो किताबी सूरत में छप चुका है। इसके बाद 13 साल और गुजर चुके हैं। इस 13 वर्ष के मुद्दत में आबिद का फन और बुलंदियों पर गया है। इनकी नई गजलें हमने से अक्सर ने सुनी हैं और पढ़ी हैं। मालूम नहीं जम्मू और कश्मीर का कोई अदबी अदारा इस कलाम को जमा करके किताबी सूरत में शायद करेगा या नहीं। अगर ऐसा हो सका तो क्या ही कहना, और अगर न हो सका तो एक अच्छे शायर के साथ जो बेइंसाफी जमा